So hey, hello everyone. Welcome to Mr. Horror Comedy and एक नया नेबर एपिसोड 1 स्ट्रेंज नॉइजेस एट नाइट। ठीक है। सो आज मैं स्टोरी के साथ साथ आपको एक अपडेट भी देने आया हूँ। अपडेट क्या है भाई? अपडेट है कि मतलब हमारी जो रहस्यम द विला है, ठीक है, उसकी शूटिंग कंप्लीट होने जा रही है ना। ये नहीं बताऊंगा कब, पर मतलब जो रहस्यम द विला एक हम पहले सीरीज़ बनाने वाले थे जिसमें 4 या 5 एपिसोड होते, बट हमने क्या सोचा, हमने उसे सीरीज़ की जगह एक शॉर्ट फिल्म बनाने का मतलब सोचा है। मतलब शॉर्ट फिल्म आएगी पूरी, एक घंटे की होगी वो, है ना। 1 घंटे के अंदर पूरी की पूरी स्टोरी रहस्यम द विला की जो मैंने लिखी है, पूरे एक्शन सीक्वेंस, ठीक है, जो कि बहुत ही मेहनत से बनाए हमने। इतना तो कह सकता हूँ कि बहुत ही मेहनत लगी है बनाने में भाई। बहुत रिस्क होता है मतलब ये सब बनाने में, है ना। तो आज मैं एक नई स्टोरी भी लेके आया हूँ, है ना। स्टोरी मैं लास्ट टाइम कब लाया हूँ मुझे खुद भी याद नहीं है, बट आज स्टोरी मैं लेके आया हूँ। बहुत ही तगड़ी स्टोरी है ना। देखो, मेरे एक दोस्त की रियल लाइफ स्टोरी के ऊपर है ये। एक नया नेबर, मतलब उसके ना, उसका एक सोसाइटी थी, नाम मैं भूल जाऊँ पर उसकी सोसाइटी में एक मतलब एक तरीके से ना सारे लोग ऐसे नहीं थे कि यार बहुत ही बात करते हों, बहुत ही मतलब हर त्योहार मनाते हों, ऐसे नहीं थे। मतलब घमंडी टाइप के थे, अपने आप में बात कम करते थे, झगड़े चलते रहते थे। बाई चांस अगर उनसे कुछ बात कर लो तो फैल पड़ते थे। ऐसा होता है ना, कुछ कुछ सोसाइटी होती है ऐसे जलने वाली, ऐसे टाइप में, है ना। बट उसमें क्या था ना, जो मेरा जो दोस्त था रोहन, है ना, तो उसे बड़ा बचपन से ही उसे ऐसा माहौल मिला कि भाई वो ना किसी के घर जाता था, वो अकेला ही रहता था, अपने अपने में मस्त रहता था, वो ऐसा था, ठीक है। बट उसकी बार बार मैं बैठ के बोल रहा हूँ, चलो ठीक है। तो जो एक बार क्या हुआ, एक दिन था, है ना, एक दिन में खिड़की के पास खड़ा था हमारा रोहन, ठीक है। तो उसने वो एक घर था वहाँ पे, है ना, वहाँ बिल्कुल बंद पड़ा था, ऐसा टाइप का था वो, है ना। और वीरान टाइप का, मतलब ऐसे खाली पड़ा रहता था। उसने कभी, जब इतना मतलब 14-15 साल का होगा, आज तक उसने उसमें किसी को रहते हुए नहीं देखा। पर जो एक ट्रक आया और एक टैक्सी आई साथ में, है ना। टैक्सी में से एक बंदा उतरा, हुडी पहन रखी थी पूरी, है ना, और सिर पे टोपी थी। तो मतलब स्ट्रेंज टाइप का ही आदमी था वो, है ना। अब जो लड़का किसी पे इतना ध्यान नहीं देता था और उसे सिर्फ वो अपने आप में मस्त रहता था, उसे उस बंदे का मतलब जो आउटफिट था वो देख के उसे समझ में नहीं आ रहा था कि यार क्या है ये, मतलब कौन हुडी के ऊपर टोपी पहनता है। मतलब हुडी में हुडी के अंदर एक टोपी तो होती है, मतलब जो बैक में जो होती है पीठ पे, है ना, वो तो समझ पा रहे होगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। पर उसने वो हैट पहन रखी थी, जैसे काउबॉय टाइप की नहीं होती, वो पहन रखी थी हुडी के ऊपर। भाई कितना मतलब अजीब ही था उसका आउटफिट, है ना। उसने रोहन ने अपने मम्मी पापा को बताया कि मम्मी पापा एक देखना क्या है। जब तक वो बुला के लाया, जब तक सब खत्म हो गया था, गायब थे वो दोनों। टैक्सी भी
नहीं थी, और जो ट्रक लेके आया था सामान वामान के लिए वो भी नहीं था, है ना। मैंने बोला ना, अब अगर कोई नया बंदा रहने आ रहा हो तो सोसाइटी वाले स्वागत करते हैं, कुछ भी करते हैं। इन सोसाइटी वालों को मतलब ही नहीं था, वो कह रहे आ गया ठीक है हटा छोड़, एक और पड़ोसी आ गया जान खाने, ऐसा है ना। तो अब रोहन के दिमाग में ये बात घर कर गई। उसने कहा कि अभी तो यार चल शाम हो रही है, 5-6 बज रहे होंगे जब आया था। तो वो कह रहा था अब रात में क्या ही जाऊँ मैं, तो अगले दिन देख के आऊँगा मैं, है ना। अब अगले दिन भी भूल गए भाई साहब, अगले दिन खेल कूद के भूल गए, ठीक है। अब उसे अचानक से तीसरे दिन याद आई, ठीक है। तीसरे दिन याद आई कि अभी यार वो अंकल आए थे, उन्हें तो भूल गया मैं, देखना देख के हूँ या मिल के तो हूँ। ओ गया। अब भाई अब जा रहा था, अंदर से धड़कन बढ़ती चली जा रही थी ऐसे, है ना। बिल्कुल बुरी तरीके से वो हो गया था, डर का वो हो गया था उसे, है ना। वो मतलब सोचता जा रहा था कि यार मैं उनसे कैसे बात करूँगा, जानता तो हूँ नहीं, कैसे इंट्रोडक्शन दूंगा, हिंदी में, इंग्लिश में, फारसी में, तो क्या करूँ मैं। चलो ठीक है। अब उसने नॉक किया, है ना, गेट पे, ताला था नहीं, नॉक किया, बहुत देर तक बेल बजाई, नॉक किया, सब किया, गेट ही नहीं खुला, ठीक है। गेट मतलब न ताला लग रहा था ना कुछ था, भाई पता नहीं क्या था, ना कोई खोल रहा था ना ताला लगा रहा था। उसने बेल भी बजाई। अब भाई कोई बंदा सो रहा हो तो सोते सोते बेल की आवाज़ तो सुनाई दे ही जाती है, बेल की तो कम से कम सुनाई दे ही जाती है। बाई चांस नहीं सुनाई देती हो तो भाई 10-15 बार अगर तुम बेल बजा रहे हो, है ना, और उसके बाद भी तुम नहीं सुन पा रहे, यार तुम क्या हो, है ना। तो ना उसने क्या करा, अब लास्ट बार बेल बजाई, बस लास्ट बार बेल बजाई, गेट खुला, वही आया हुडी वाला इंसान, ठीक है, हुडी वाला इंसान। और जैसे ही उसने सामने रोहन को देखा वो पलट गया, मतलब इतना फास्ट पलटा, एक पलक झपकाते पलट गया, इतनी स्पीड, है ना। बिल्कुल जैसे बैग होती है ना पीठ, उसका चेहरा नहीं देख पाया वो, ठीक है। उसने बोला अंदर आओ। भाई कोई भी बोलेगा अंदर आओ तो आएगा ना, है ना। अब लाइट वाइट सब चल रही थी, ऐसा थोड़ी था कि अंधेरा बंधेरा था, कुछ भी था। अंधेरा होता तो कौन ही अंदर जाता, है ना। तो भाई साहब महान अंदर चली गई। अंदर जैसे ही गया, जब बाहर खड़ा था तो लाइट दिख रही थी यार, खुल रही है। जैसे ही अंदर गया लाइट ऐसा बंद। अब रोहन की तो हो गया काम खराब। वो सोचता अबे यार क्या करूं। अब जो हुडी वाला इंसान था वो जोर जोर से हंसने लगा भाई। रोहन सोच रहा है हे भगवान जय हनुमान ज्ञान गुण, वो ऐसे बोलने लगा, है ना। पर उसने बोला हुडी वाले इंसान ने कि हनुमान चालीसा पढ़ने का कष्ट मत करो, मैं बुरा वाला भूत नहीं हूँ। उसने बोला बुरा वाला भूत, इसका मतलब ये भूत ही है, हे भगवान। और फिर दर उदारण